आज शायद अशोक नगर में पहली बार अच्छी बारिश हो रही है। जो आप ये बस स्टैंड दिखा रहे हैं अशोक नगर का, और बस स्टैंड भी जो कितना साफ स्वच्छ रहते हैं। अशोक नगर का बस स्टैंड, ये बालाजी ऑफिस देख रहे हैं आप। काफ़ी तेज बारिश, बहुत शानदार बारिश, बहुत दिनों बाद हुई। जय श्री राधे।